फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? होप आप लोग को मेरी अब तक की वीडियो बहुत पसंद आ रही है। फ्रेंड्स कल परसों बहुत ज़्यादा स्नो स्टॉर्म था तो मैं आज आया तो थोड़ा शार्लेट टाउन थोड़ा काम से। तो ये देखो आज की शार्लेट टाउन के स्नो की कंडीशन क्या है। 2 दिन पूरा स्नो स्टॉर्म चला, उसके बाद ऐसी कंडीशन हो गई शार्लेट टाउन की चारों तरफ बर्फ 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 स्नो पूरी छाई हुई है। और मैं अभी शार्लेट टाउन डाउनटाउन में पूरा पूरा पीछे ही पड़ा है स्नो स्टॉर्म से। पूरा स्नो पूरी रोड तो वैसे क्लियर कर दिया है, स्नो हटाने वाली गाड़ी थोड़ी थोड़ी रोड क्लियर कर दे, मगर साइड साइड में बहुत सारी स्नो जमी है। डाउन टाउन विंटर में ऐसा दिखता है। तो ये पूरे रास्ते थे क्लियर कर दे। ये काउस का पूरा ढका पड़ा है एकदम, बहुत तगड़ा स्नो स्टॉर्म था। सब पूरा डाउनटाउन यहाँ पे पूरा डाउनटाउन जो आप पी है ना पूरा बर्फ से ढक गया है। और अभी न्यूज़ में कल मैंने देखा भी था नोवा स्कॉटिया में और लोकल जो प्रोविंस है वहाँ पे इमरजेंसी पूरी चालू कर दी है। वहाँ पे तो और भी ज्यादा स्नो स्टॉर्म का है ना इफेक्ट पड़ा। मैं भी आया था, बड़ा जरूरी काम से आया था, मगर आज यहाँ पे सारी दुकानें बंद है, सब कुछ बंद है। नहीं तो कल परसों तो सब कुछ खुला हुआ था, मैं आया था। यहाँ का जो फेमस डाउनटाउन तो घंटा पूरा देखो कैसे लोग प्यारे बीच में बसर हुआ तो अच्छा हुआ रास्ता बनाते। तो देखो अच्छे से बीच में थोड़ा फुटपाथ का रास्ता बना दिया, नहीं तो निकलना ही मुश्किल था। बहुत ही मुश्किल से मैं चलते आया। मेरा स्टडी अब्रोड कनाडा का, तो यहाँ पे वो एग्जाम होती है सेल्फी पढ़ी, यहीं पे मैं सेल्फी की एग्जाम भी दी थी। बड़ा कंडीशन खराब है और पूरा रोड है ना स्लिप हो रहा है, मतलब पूरी दीवार खड़ी हुई है। दीवार के मुझे लगता है अंदर कार है, नहीं थी, ऐसी पूरी दीवार ही है स्नो की। बहुत कल 2 दिन तो मतलब है ना, 2 दिन तो मतलब बहुत ही ज्यादा स्नो पड़ी। मैं तो घर से नहीं निकला था, मगर आज बहुत जरूरी काम था तो यहाँ पे आना पड़ा, नहीं तो कोई मतलब नहीं था इस टाइम आने। और आज से भी ज्यादा पब्लिक भी नहीं है, बस गाड़ियाँ चल रही है। वो तो अच्छा हुआ रोड साफ कर दी है, नहीं तो मुश्किल ही था गाड़ी निकालना। तो फ्रेंड्स इतनी स्नो के बाद मैं फाइनली अपनी गाड़ी में आ गया हूँ। बहुत ठंडा है बाहर, तो पूरा टेम्परेचर जो ज्यादा नहीं है, मतलब -1 -2 ही होगा, मगर ठंडी बहुत है क्योंकि इतनी स्नो की वजह से बहुत ज्यादा कम हो गया। ठंडी बहुत लगी, हाथ में पूरा जम गया मेरा। तो चलो यहाँ से चलते थोड़ा शार्लेट टाउन का स्नो के अंदर से ड्राइव बता देता हूँ विंटर कैसा है यहाँ का। कुछ खास तो लगा नहीं मेरे को। तो फ्रेंड्स ये ना शार्लेट टाउन का मेन 4 रास्ते का रोड है। ये सामने सीधे जो दिख रहा है घंटा घर के उधर से, अभी जहाँ से मैं चल कर आया ये वहाँ का रोड है। देखता हूँ पूरा, एक बार चक्कर मार लूँ कैसा है। पूरा जमा पड़ा तो भाई। और तो अच्छा ये स्नो कटर सब हटा रहा है, नहीं तो पूरा जमा पड़ा था यहाँ पर। आ ही नहीं सकती थी गाड़ी, तो लोग रास्ते के ऊपर ही चल रहे। मेरी अपनी लाइब्रेरी बाजू में चल जा रही है। आगे वाला वो 2024 तो लिखा हुआ है वहाँ, तो देखो पूरा जाम ही है, वहाँ तो जा ही नहीं सकते। बाहर क्या तो ये पार्किंग कंडीशन तो फिर भी थोड़ी सही लग रही है। तो फ्रेंड्स ये 2024 जो यहाँ पे लिखा हुआ है, उसके आगे भी मतलब मैं जा तो रहा था, गाड़ी तो यहाँ पे पार्किंग में खड़ी कर दी, मगर है ना जो मतलब वो जो रास्ता है ना उसके ऊपर है ना 1-1 फुट जितनी बर्फ जमी हुई है। अभी कोई है नहीं तो जाने का मतलब नहीं है। ये देखो पूरा जमा पड़ा है। और ये वो सामने शार्लेट टाउन का सीन। फ्रेंड्स आज तो मतलब कल की जो स्नो स्टॉर्म आया था उसने पूरे मतलब शार्लेट टाउन को पूरा ढक दिया है स्नो की। देखो मैं दूसरे वाले रास्ते पे आया हूँ, पूरा ढका पड़ा है। आधे रास्तों पे तो स्नो हटाई भी नहीं है। अभी भी थोड़ी थोड़ी तो मुझे लग ही रहा है कि स्नो पड़ रही है, थोड़ी थोड़ी। पूरा मतलब पूरी बिछा दी है स्नो, बिछ रही पूरी स्नो।
2-2, 3-3, 4-4 फुट तक है ना बर्फ जम गई। बहुत बड़ी कर 2 दिन तक लगातार बर्फ पड़ती रही। तो यहाँ पे तो मतलब स्टोर तो सारे है ना क्लोज कर दिए। कुछ भी मतलब गवर्नमेंट का तो है ना, कोई भी दुकान वुकान कुछ भी स्टोर कुछ भी नहीं खुला। कैनेडा पोस्ट ये सब बैंक वैंक सारे सब कुछ बंद है। अभी पता नहीं कब खोलेंगे, देखते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। मैंने आपको दिखा दिया विंटर के अंदर शार्लेट टाउन का डाउनटाउन कैसा दिखता है, और विंटर क्या स्नो स्टॉर्म के बाद कैसा दिखता है। तो होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। ओके, तो मैं और भी वीडियो बनाता रहूंगा। ओके, टाटा, बाय बाय।